कराची किसी देवकत केकड़े की तरह समंदर के साहिल पर पांव पसारे पड़ा है। नसें उसकी फौलाद आहन, बदन रेत सीमेंट पत्थर, बसे टैक्सियां कारे रिक्शा रगों में लहू की बजाय रवां। जिस्म पर जा बजा दाग दलदल नुमा, जहां अनकबूत अपने तारों से बुनते हैं बांकों के जाल, के उनमें शमाल और मशरक से आए हुए इश्तहा और ख्वाबों के मारे मगस फड़फड़ाते रहें, मुस्तकिल आलम जां कनी में रहें। शाम होते ही इसकी नम आलूद और खुरदरी खाल से, इसके बेढंग आजा से इश्फा फरोशों के पैरहनों की तरह रोशनी फूटती है। ये वो शहर खुद मुतमईन है जो अपने ही दिल की शकाफत पे शैदा रहा। मैं चाहत के फूलों भरे जंगलों से जब आया, तो उस शहर की पीठ मजलिस की दीवार की तरह मेरी तरफ थी। मैं शिद्दत की तन्हाई में आशना हर्फ का आरजूमंद, पैहम तगाफुल से रंजीदा, बेदिल यहाँ के रसूम व आदाब से बेखबर, नाखूनों से जमी खोद कर, आंसुओं की नमी से उसे सींच कर, हर्फ कलियों की उम्मीद में दर्द बोलता रहा। कई बार मैंने समंदर की भीगी हवाओं से पूछा कि ऐ खुश नफ्स रहरवो, तुम इस तरह बेगाना वश क्यों गुजरती हो? पल भर रुको, कोई तस्कीन का पैगाम दो और अपना यह अमृत सा हाथ दुखे दिल पे रख दो। पै वो शहर की सांस में इंजनों की धुओं की कसाफत से अफसुरदा आंखें चुराए गुजरती रही। कई बार यूं भी हुआ है कि मैं और ये शहर एक मुश्तरक दुख की जंजीर में बंध गए, और मुझे ये गुमासा हुआ कि अब अजनबियत की दीवार गिरने को है। अभी इसकी नमनाक आंखें कहेंगी कि हम एक हैं। लम्हा दर्द का साथ सबसे बड़ा साथ है, मगर मैंने देखा कि उस वक्त भी इसकी पथराई आंखों में अक्स शनासाई ना पैद था। और अब जब मैं इस शहर से जा रहा हूं, तो इसकी दराती सी बाहों के दंदाने मेरे रगो पै में उतरे हुए हैं।